ये दोस्तों वेलकम बैक टू चैनल। तो आपके चैनल का नाम मैंने थोड़ा सा चेंज कर दिया है। पहले चैनल का नाम मेरा ही नाम था अरुणेंद्र विक्रम सिंह, लेकिन काफ़ी डिफ़िकल्ट था तो मैंने थोड़ा सिंप्लीफाई करने के लिए चैनल का नाम चेंज करके वाहन मंत्रा कर दिया है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, चैनल वही है, सिर्फ नाम चेंज किया है और यही नाम आगे हमेशा के लिए कंटिन्यू रहेगा। तो चेंज करने के पीछे रीज़न सिर्फ यही था कि एक सिंपल नाम हो और ऐसा नाम हो कि आप लोगों को याद रहे और आप लोग इजली अपने किसी यार दोस्त को, करीबी को अगर रेफ़र करना चाहें तो आप बता भी सकते हैं। तो जस्ट सिंप्लीफाई करने के लिए मैंने नाम चेंज कर दिया। कैसा नाम आपको लगा आप लोग कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। तो ये आज एक नया Q&A सेशन आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। तो इस Q&A सेशन में आपके मैंने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को शामिल किया है, वन बाय वन उनका जवाब देंगे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो विदाउट एनी फर्दर डिले। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है चंद्र प्रकाश सिंह जी का। तो चंद्र प्रकाश जी लिखते हैं कि हाउ इज़ टिगोर XZ प्लस वाइब्रेशन एंड रैटलिंग नॉइज एंड इज़ देयर पावर लैग इन द कार। पहला आपका जो क्वेरी है दैट इज़ रिगार्डिंग वाइब्रेशन, दूसरा है रैटलिंग नॉइज, तीसरा है पावर लैग। तो जहाँ तक वाइब्रेशन की बात है तो वाइब्रेशन इज़ निग्लिजिबल नाउ। तो अगर आप इसको अभी जो टियागो या जो भी टिगोर अभी आ रही है, अगर इसको BS4 वाले वर्जन से कंपेयर करेंगे तो बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगी। बहुत हद तक वाइब्रेशन, नॉइज़ और हार्शनेस को कम किया है टाटा ने, आपको ज़्यादा फील नहीं होगा। जहाँ तक रैटलिंग नॉइज़ का सवाल है तो गाड़ी में कोई भी रैटलिंग नॉइज़ नहीं है, गाड़ी बिल्कुल साइलेंट है, कहीं से भी आपको खटर पटर की आवाज़ गाड़ी में नहीं आती है। अगर किसी पर्टिकुलर कार में कहीं पे भी थोड़ी बहुत नॉइज़ आ भी रही है तो उस पर्टिकुलर कार में हो सकता है कुछ कहीं पे कुछ ढीला हो, कहीं पे कुछ थोड़ी फिट एंड फिनिश का इशू हो, तो आप सर्विस सेंटर में जाएंगे उसे ठीक कर देंगे। ये मेरे साथ भी हुआ था, मेरे टियागो के साथ में। मेरा टियागो का जो को पैसेंजर वाले फ्रंट की सीट थी उसके नीचे से थोड़ी आवाज़ आ रही थी जब भी मैं किसी बैड रोड पे चल रहा था। तो वहाँ पे गया तो वहाँ पे एक नट बोल्ट जो होता है जिस पर सीट टाइट की जाती है वो ढीला था, उन्होंने टाइट कर दिया तो प्रॉब्लम दूर हो गई। तो कभी कभार ऐसी कुछ प्रॉब्लम अगर आती हैं तो आप उसको सर्विस सेंटर पर जाकर ठीक करा सकते हैं। इन जनरल कोई रैटलिंग नॉइज़ का इशू टिगोर में आपको नहीं मिलेगा। आपका तीसरा पॉइंट है पावर लैग के रिगार्डिंग। तो गाड़ी में कोई भी पावर लैग आपको फील नहीं होगा। तो अगर आप इसको स्विफ्ट से कंपेयर करें तो जो इनिशियल 1500 RPM तक का अगर आप कंपैरिजन करेंगे स्विफ्ट के साथ तो आपको पिकअप थोड़ा सा कम मिलेगा, क्योंकि उसका 4 सिलेंडर इंजन है, ज़्यादा रिफाइंड इंजन है, तो आपको उसका इनिशियल पिकअप इससे थोड़ा ज़्यादा मिलेगा, लेकिन कोई मेजर आपको डिफरेंस फील नहीं होगा। गाड़ी में काफ़ी अच्छी पावर है और काफ़ी अच्छा इसमें पिकअप आपको मिल जाता है, कोई लैग आपको फील नहीं होगा। और जैसे आप 1500 RPM से 2000 RPM के बीच में जाएंगे गाड़ी रॉकेट हो जाती है, फिर तो कोई प्रॉब्लम आपको फील ही नहीं होगी, पता भी नहीं चलेगा। अगला क्वेश्चन है जी एम्पायर जी का। वो लिखते हैं कि मैं भी रायबरेली से हूँ, विच शुड गुड टियागो और टिगोर ओवरऑल इन अपकमिंग CNG। तो देखिए सर, टियागो टिगोर दोनों गाड़ियों से मैंने पहले ही बताया कि अच्छी हैं, सेम इंजन है, सेम इंटीरियर है, ऑलमोस्ट सेम इंटीरियर, थोड़े बहुत आपको चेंजेस ज़रूर मिलेंगे। टिगोर में आपको बूट काफ़ी अच्छा मिल जाता है। तो अगर आपके पास बजट है और आपकी रिक्वायरमेंट एक बड़े बूट की है तो फिर आपको टिगोर पे जाना चाहिए। लेकिन अगर जो टियागो में आपको बूट मिलता है 242 लीटर का, अगर वो आपके लिए सफिशिएंट है, एक बार उसको आप देख लीजिए, तो फिर टिगोर पे पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, आप टियागो पे जा सकते हैं। टियागो पे जाने का एक अच्छा फ़ायदा आपको ये मिल सकता है कि टियागो की रीसेल वैल्यू टिगोर से आपको थोड़ी अच्छी मिलेगी, क्योंकि मार्केट में टियागो ज़्यादा निकल रही है, टियागो को लोग ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। टियागो की एक कह सकते हो कि आप अलग इमेज बन गई मार्केट में, तो उससे रीसेल वैल्यू आपको थोड़ी ज़्यादा मिल जाएगी। हालांकि दोनों गाड़ियाँ अच्छी हैं, कोई डिफरेंस नहीं है, एकदम अच्छी कार्स हैं। तो वही है, अगर आपको बूट बड़ा चाहिए तो आप टिगोर पे जाइए, अगर टियागो का बूट आपके लिए सफिशिएंट है तो एक्स्ट्रा पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, आप टियागो पे ही चले जाइए, टियागो ले लीजिए, अच्छी कार है, आप बिल्कुल रिग्रेट फील नहीं करेंगे। अगला क्वेश्चन है मीनाक्षी ठाकुर जी का। लिखती हैं कि जब हम न्यू कार XT परचेज करते हैं तो कंपनी क्या क्या एसेसरीज़ प्रोवाइड करती है, आई मीन सीट कवर एंड मैटिंग साथ आती है, आफ्टर मार्केट लगवाना पड़ता है। तो मीनाक्षी जी, जब भी आप कोई नई कार ख़रीदती हैं तो कार के साथ में कुछ छोटी मोटी बेसिक एसेसरीज़ आपको कंपनी फ्री ऑफ कॉस्ट ऑफ़र कर सकती है। वो भी दे आर नॉट बाउंड टू ऑफ़र, बट वो कस्टमर को खुश करने के लिए थोड़े बहुत कुछ एसेसरीज़ 1000-500 रुपये की आपको दे देते हैं, जिसमें कि आपको परफ्यूम मिल सकता है, गणेश जी का एक आइडल मिल सकता है,
जो एक मैट आती है, ये प्लास्टिक वाली मैट नहीं, जो एक दूसरी मैट आती है हल्की सी सॉफ्ट वाली मैट जो आती है आपकी मेन मैट के जो नीचे लगती है, वो वाली मैट आपको दे सकते हैं। यही दो एक छोटी मोटी चीज़ें आपको मिल सकती हैं। इसके अलावा सीट कवर या कोई भी मेजर एसेसरी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट डीलरशिप ऑफर नहीं करता है। अगर आप कुछ भी एक्स्ट्रा एसेसरी वहाँ से लगवाना चाहती हैं तो लगवा सकती हैं, लेकिन उसके लिए आपको पैसे पे करने पड़ेंगे। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आप अगर एसेसरी लगवाना चाहते हैं गाड़ी में, तो जो वहाँ से फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल रही है वही लीजिए। बाकी एसेसरीज़ आप आफ्टर मार्केट कोशिश कीजिए लगवाइए, क्योंकि आफ्टर मार्केट आपको काफ़ी सस्ता पड़ जाएगा। ऑलमोस्ट 50% आपको सस्ता पड़ जाएगा अगर आफ्टर मार्केट आप चीज़ें लगवाएंगे। तो दोस्तों बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है अश्विनी श्रीवास्तव जी का। अश्विनी श्रीवास्तव जी लिखते हैं कि अरिंदर जी, आई वांट टू बाई अ टाटा टियागो एनर्जी, let me know which one is the best, manual transmission or AMT? I am very confused. I heard that there is some problem while gear shifting in AMT variant. तो अश्विनी जी, पहली चीज़ तो टियागो के AMT वेरिएंट में गियर शिफ्टिंग में इन जनरल कोई इशू नहीं है। अगर किसी पर्टिकुलर कार में कुछ इशू है तो सर्विस सेंटर पे जाके उसको ठीक करवा सकते हैं, हो भी जाता है, तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। टाटा टियागो का AMT वेरिएंट अच्छा काम करता है, आप AMT पे जा सकते हैं। जो आपका दूसरा क्वेश्चन है कि आपको AMT पे जाना चाहिए या मैनुअल पे जाना चाहिए, तो सीधी बात है, मैनुअल ट्रांसमिशन ऑब्वियसली आपको सस्ता पड़ता है, AMT महंगा पड़ता है। सबसे पहली चीज़ तो आपको ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ेंगे, तो आई बिलीव यू आर ओके विद दैट, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दूसरा, आपको AMT पे क्यों जाना चाहिए? अगर आपको ज़्यादा पैसे खर्च करें तो आपको क्यों खर्च करना चाहिए, क्या बेनिफिट आपको मिलेगा? तो उसका सीधा सा बेनिफिट ये है कि आपको कंफर्टेबल राइड मिलेगी अगर आप सिटी में ज़्यादा कार चलाने वाले हो। अगर आप बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में कार चलाने वाले हो तो आप AMT पे जा सकते हो, आपको काफ़ी ज़्यादा उसमें सुकून मिलेगा, क्योंकि आपको बार बार गियर शिफ्ट नहीं करना है, आपको सिंपल एक्सीलरेट करना है, ब्रेक दबाना है। तो आपकी अगर सिटी राइड ज़्यादा है और आपकी सिटी में बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक ज़्यादा है तो आप AMT पे जा सकते हैं। अगर आप नॉर्मल ट्रैफिक में चलते हैं तो फिर AMT पे पैसे खर्च करना उतना ज़रूरी नहीं है, आप मैनुअल ट्रांसमिशन पे भी जा सकते हैं। दोस्तों बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है ABC 123 से। लिखते हैं कि टियागो XTO और हुंडई नियोस मैग्ना, प्लीज़ टेल मी ब्रो, आई एम सो कन्फ्यूज्ड। तो देखिए सर, आप टियागो XTO ले लीजिए। मैं मैग्ना इसलिए सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि सबसे पहली चीज़ सेफ्टी, मैं आपको नियोस में 2 स्टार सेफ्टी रेटिंग मिलती है, सेफ्टी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, तो वो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। दूसरा, मुझे कहीं ना कहीं नियोस मैग्ना थोड़ा सा मुझे ओवर प्राइस लगती है, तो आप XTO पे जाइए, आपको कम पैसे खर्च करने पड़ेंगे और आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं। सारे बेसिक फीचर्स जो गाड़ी में होने चाहिए, जैसे आपका स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल और पावर स्टीयरिंग, म्यूजिक सिस्टम भी आप इसमें आफ्टर मार्केट 20-25 हज़ार रुपये में लगवा सकते हैं, डीलरशिप से ही लग जाता है इनफैक्ट। तो इसमें सारे बेसिक फीचर्स आपको मिल जाते हैं और गाड़ी अच्छी है, कॉम्पैक्ट है, बढ़िया गाड़ी है, सेफ गाड़ी है, हाईवे स्टेबिलिटी काफ़ी अच्छी है, माइलेज भी अच्छा देती है। तो आप XTO ले लीजिए, आपको कोई दिक्कत फेस नहीं होगी। बढ़ते हैं दोस्तों अपने लास्ट क्वेश्चन की तरफ। लास्ट क्वेश्चन है विवेक गौर जी का। विवेक गौर जी लिखते हैं कि सर, मैं टियागो XTO लेने का प्लान कर रहा हूँ, इसमें फुल टच प्लेयर लगवा रहा हूँ जो कि केवल XZ प्लस में आ रहा है, विद डिस्काउंट 6.25 तक पड़ रही है मुझे। दूसरी तरफ सुनने में आ रहा है टियागो CNG में भी लॉन्च आने होने वाली है, 1 लाख ऊपर है प्राइस उसका। सो प्लीज़ आपका एक्सपीरियंस और व्यू शेयर कीजिए दोनों के बारे में। तो सर का क्वेश्चन है कि इनको XTO लेना चाहिए, 6.25 लाख में इनको पड़ रही है विद डिस्काउंट, या फिर इनको टियागो CNG का वेट करना चाहिए जो कि 1 लाख इनको महंगी पड़ेगी। तो सर मैं तो यही बोलूँगा कि सबसे पहली चीज़ जो आपका क्वेश्चन था 6.25 लाख फॉर XTO, थोड़ा सा आप इसमें निगोशिएट कर सकते हो। आप अगर नेगोशिएट करेंगे तो इसमें एटलीस्ट मुझे लगता है 15,000 तक आपको एडिशनल डिस्काउंट मिल सकता है, या फिर 6.25 का आप ब्रेकअप अगर शेयर करेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा कि इसमें आपको क्या क्या चीज़ें डीलरशिप ऑफर कर रहा है, इंश्योरेंस और RTO के अलावा, रजिस्ट्रेशन के अलावा इसमें और क्या क्या है। अगर कुछ और है तो ठीक है, अगर सिर्फ इसमें इंश्योरेंस और RTO है तो इसमें आप कम से कम 15,000 रुपये का डिस्काउंट, 15 से 20,000 रुपये का डिस्काउंट आप एडिशनल मांग सकते हैं। दूसरा जो आपका CNG के बारे में है, तो डेफिनेटली मैं बोलूँगा कि आपको टियागो CNG पे जाना चाहिए, कंपनी फिटेड पे जाना चाहिए। अगर आपके एरिया में CNG ऑप्शन अवेलेबल है तो आपको डेफिनेटली वेट करना चाहिए और टियागो CNG पे ही जाना चाहिए, क्योंकि आज के टाइम पे पेट्रोल के दाम इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं। आप गाड़ी चलाओगे तो आपको, अगर इसमें पेट्रोल पे चलाओगे तो आपको अप्रॉक्स 8 रुपीज़ पर किलोमीटर खर्चा आता है, आप CNG पे चलाओगे तो आपको 2 से 2.5 रुपये पर किलोमीटर खर्चा आता है। तो आप हर किलोमीटर पे कम से कम 5 से 5.5 रुपये सेव करने वाले हो, जो कि बहुत बड़ी सेविंग होती है। तो अगर आपकी एरिया में CNG अवेलेबल है तो आप
टियागो पे ही जाइए, टियागो CNG पे ही जाइए, थोड़े दिन वेट कर लीजिए, वो ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है। अगर आप आफ्टर मार्केट CNG लगवाना चाहते हैं तो भी आपके पास ऑप्शन है, लेकिन उसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं। पहली प्रॉब्लम ये है कि अभी जो BS6 कार्स आ रही हैं उसमें गवर्नमेंट अप्रूवल नहीं आया है CNG लगवाने के लिए। हालांकि आप CNG लगवा सकते हैं, लोग लगवा रहे हैं, चला भी रहे हैं, लेकिन RC पे आपके इंडोर्स नहीं होगा। जब अप्रूवल आएगा उसके बाद भी आपके RC पे इंडोर्स होगा, तो आपको वेट करना पड़ेगा। दूसरा, आप जब भी आफ्टर मार्केट CNG लगवाओगे, विदिन 2 ईयर अगर आप लगवाते हो गाड़ी लेने की, तो आपकी जो वारंटी है वो वाइड हो जाती है। तो ये कुछ नुकसान होते हैं आफ्टर मार्केट CNG लगवाने के। आई सजेस्ट कि अगर आपके एरिया में CNG है तो आप 1 लाख रुपए ज़्यादा खर्च कर दीजिए, CNG पे चले जाइए, दैट इज़ बेस्ट ऑप्शन। तो दोस्तों, ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब आपको ज़रूर दूंगा। तो इसी के साथ एंड करते हैं आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जल्दी मिलते हैं किसी नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।